हेलो 42, अभिवादन आप सभी का एक्जिमर के इस नए वीडियो एपिसोड में। दिन भर काम के बाद रात को चैन की नींद सोने का मजा ही कुछ और है। ऐसे में अगर आपका साथी जोर जोर से खर्राटे लेने लगे तो सारा मजा ही किरकिरा हो जाता है। फिर आप समझ नहीं पाते कि खुद सोएं या साथी को उठा दें। खर्राटा लेना एक साधारण सी परेशानी है, लेकिन जब यह बीमारी का रूप ले लेती है तो गंभीर समस्या बन जाती है। और आज वीडियो के इस पहले पार्ट में आप जानेंगे कि क्या है खर्राटे और ये क्यों आते हैं। खर्राटों का क्या कोई दुष्प्रभाव भी होता है? खर्राटों को कंट्रोल कैसे करें? बच्चों में खर्राटे आने की क्या वजहें हो सकती हैं? और खर्राटे से निजात पाने के लिए कौन कौन से टेस्ट कराने चाहिए? तो आइए अब बात करते हैं कि खर्राटे क्या होते हैं। दरअसल सोते वक्त सांस के साथ तेज आवाज और वाइब्रेशन आना खर्राटे कहलाता है। कई बार खर्राटे हेल्थ संबंधी परेशानियों की ओर इशारा करते हैं, जिसे अक्सर लोग नजरअंदाज कर देते हैं। कई बार खर्राटे हल्की आवाज में आते हैं, लेकिन अक्सर ये आवाज इतनी तेज और कठोर होती है कि साथ सोने वाले शख्स की नींद उड़ा देती है। और अगर खर्राटों का सही समय पर इलाज न किया गया तो यह स्लीप एपनिया की वजह बन सकता है। तो क्यों आते हैं खर्राटे, यह जानना बहुत ही जरूरी है। दरअसल ज्यादातर लोगों को लगता है कि खर्राटे आने की वजह ज्यादा थकान है, इसलिए वे इसे अनदेखा कर देते हैं। इससे गंभीर समस्या हो जाती है। दरअसल सोते समय सांस में रुकावट आने से खर्राटे आते हैं। गले के पिछले हिस्से के सकड़े हो जाने पर ऑक्सीजन की सप्लाई कम हो जाने की वजह से आसपास के टिश्यू वाइब्रेट करते हैं और इसी वजह से खर्राटे आते हैं। कई बार लोग पीठ के बल सोते हैं, जिससे जीभ पीछे की तरफ हो जाती है। तालू के पीछे यूवियल पर जीभ जाकर लग जाती है, जिससे सांस लेने और छोड़ने में रुकावट आने लगती है और इससे सांस के साथ आवाज और वाइब्रेशन होने लगता है। नीचे वाले जबड़े का छोटा होना भी खर्राटे आने का एक कारण है। जब व्यक्ति का जबड़ा सामान्य से छोटा होता है तो लेटने पर जीभ पीछे की तरफ चली जाती है और सांस की नली को ब्लॉक कर देती है। ऐसे में सांस लेने और छोड़ने के लिए प्रेशर लगाना पड़ता है, जिस कारण वाइब्रेशन होता है। नाक की हड्डी टेढ़ी होना और उसमें मांस बढ़ा होना खर्राटे का एक कारण है। इससे भी सांस लेने के लिए प्रेशर लगाना पड़ता है और इस वजह से सांस के साथ आवाज आ सकती है। वजन बढ़ना भी खर्राटे को जन्म देता है। जब किसी का वजन बढ़ता है तो उसकी गर्दन पर ज्यादा मांस लटकने लगता है। लेटते समय एक्स्ट्रा मांस के कारण सांस की नली दब जाती है और सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। कई बार सांस लेने वाली नली सकरी और कमजोर होती है, जिस कारण सांस लेते समय आसपास के टिश्यू वाइब्रेट करते हैं और सांस के साथ आवाज आने लगती है। यदि किसी व्यक्ति की गर्दन ज्यादा छोटी हो तो भी सोते समय सांस के साथ आवाज आ जाती है। तो क्या खर्राटों का कोई दुष्प्रभाव भी होता है? जी हाँ, खर्राटों के दुष्प्रभाव भी होते हैं। अगर खर्राटे बढ़ जाएं तो ब्लड प्रेशर, सांस लेने में बार बार रुकावट होने पर शरीर में ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाता है, जिससे बीपी बढ़ जाता है और बढ़ी हुई बीपी दिल को नुकसान पहुंचाती है। शरीर में ऑक्सीजन कम होते ही दिल को ऑक्सीजन के लिए ज्यादा प्रेशर लगाना पड़ता है। जब यह समस्या बढ़ जाती है तो हार्ट अटैक भी हो सकता है। कई बार व्यक्ति रात को सही सोता है, लेकिन सुबह पता चलता है कि हार्ट अटैक से उसकी मौत हो गई है। इसकी वजह सांस की यह दिक्कत भी हो सकती है। इसके अलावा खर्राटों से स्ट्रोक्स का भी खतरा होता है। कई बार खर्राटे की समस्या दिमाग पर भी असर डालती है। शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा कम होने और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने से दिमाग पर बेवजह दबाव बढ़ जाता है, जिससे स्ट्रोक्स की आशंका काफी बढ़ जाती है। इसके अलावा खर्राटे फेफड़ों पर भी असर डालते हैं। दरअसल नाक में रुकावट होने पर जब कोई शख्स मुंह खोलकर सोता है तो बिना छनी हुई हवा मुंह के रास्ते व्यक्ति के शरीर के अंदर जाती है, जिससे फेफड़ों को भी नुकसान होता है। इसके अलावा आलस और थकान भी होती है खर्राटों से। रात को नींद पूरी न होने पर दिन भर आलस और थकान महसूस होती है, जिससे व्यक्ति का मन भटकता रहता है। चिड़चिड़ापन और नाखुशी भी नजर आती है और खर्राटों से मोटापे की भी आशंका होती है। अगर कोई व्यक्ति अपनी 7 घंटे की नींद पूरी नहीं कर पाता तो उसके हार्मोन्स पर असर पड़ता है और इससे उसका वजन बढ़ना शुरू हो जाता है। वजन बढ़ने से और ज्यादा खर्राटे आने लगते हैं। ये दोनों चीजें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। इसके अलावा स्लीप एपनिया का भी डर होता है। अगर खर्राटों की ओर ध्यान न दिया जाए तो यह स्लीप एपनिया जैसी खतरनाक बीमारी बन सकती है। तो प्रश्न उठता है कि खर्राटों पर कंट्रोल कैसे करें?
अगर खर्राटे आने का कारण ज्यादा वजन है तो समय रहते आप अपने वजन पर कंट्रोल करें, डाइटिशियन से कांटेक्ट कर खाने की आदत बदलें, जिम ज्वाइन करें। नियमित योग और एक्सरसाइज करने से भी वजन पर कंट्रोल किया जा सकता है। इसके अलावा पीठ के बल सोने की बजाय करवट लेकर सोएं, इससे सांस की नली में रुकावट नहीं होती। सोते समय सिर को ज्यादा ऊंचा न करें, इससे आपकी जीभ और सांस की नली में रुकावट नहीं आएगी। नाक की हड्डी में समस्या है या फिर मांस बढ़ा है तो समय रहते डॉक्टर को मिले। रात को हल्का खाना खाएं, गले की रेगुलर एक्सरसाइज करें। कई बार प्रेगनेंसी में वजन बढ़ने या सोने की सही स्थिति न होने पर भी खर्राटे आते हैं। ऐसे में करवट लेकर सोना चाहिए। खर्राटे सिर्फ बड़ों को ही नहीं आते, बच्चों को भी खर्राटे आते हैं। तो आइए अब हम आपको बताते हैं कि बच्चों में खर्राटों की क्या वजह है। बच्चों में खर्राटे होने की वजह बढ़े हुए टॉन्सिल हो सकते हैं, जीभ का मोटी होना, जुकाम या हड्डी टेढ़ी होने से नाक में रुकावट होना बच्चों में खर्राटे आने की वजह हो सकता है। और इसका उपाय यह है कि अगर बच्चों को टॉन्सिल या गिल्टी हुई हो तो सर्जरी कराकर बच्चे को स्लीप एपनिया से होने वाली बीमारी से बचाया जा सकता है। और कई बार यूवियल को काट दिया जाता है ताकि बच्चे को आगे जाकर एपनिया की बीमारी न हो जाए। नाक की हड्डी बड़ी होने पर 16-17 साल की उम्र के बच्चों तक का ऑपरेशन नहीं किया जाता। और कौन कौन से टेस्ट हो सकते हैं खर्राटों से बचाव के लिए? इस कड़ी में सबसे पहला टेस्ट है डायनेमिक MRI। यह टेस्ट खर्राटों के लेवल की जांच के लिए किया जाता है। इसमें 1-2 मिनट लगते हैं। इस टेस्ट में व्यक्ति को सोने के लिए कहा जाता है और तब उसके खर्राटे, थूक निकलना, सोने का तरीका आदि ऑब्जर्व किया जाता है। इसके अलावा दूसरा टेस्ट है स्लीप स्टडी का। यह एक तरीके का टेस्ट है जो व्यक्ति के सोने के बाद उसकी गतिविधियों पर निगाह रखता है। समस्या ज्यादा होने पर यह टेस्ट किया जाता है। इसमें सोते समय शख्स को मशीनों की देखरेख में रखा जाता है। उसे नॉर्मल तरीके से रोज की तरह सोना होता है। इस दौरान मशीनें शरीर की प्रतिक्रिया को नोट करती हैं। स्लीप स्टडी करवाने से पहले व्यक्ति को ऐसी कोई दवा नहीं लेनी चाहिए जिससे उसे नींद आ जाए। इस टेस्ट के बाद जो नतीजा आता है उसे पॉलीसोमेनोग्राफी कहा जाता है। पॉलीसोमेनोग्राफी में व्यक्ति के खर्राटे लेने का तरीका, सोते समय वह कितनी बार उठता है, दिमाग और आंख की गतिविधियां, ब्लड में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल, दिल की गतिविधि पर गौर किया जाता है। साथ ही व्यक्ति का स्लीपिंग बिहेवियर जैसे सोते समय दांत पीसना, सांस कितनी देर के लिए रुकती है जैसी बातों को भी ऑब्जर्वेशन में रखा जाता है। इस स्टडी के बाद ही खर्राटों का इलाज शुरू किया जाता है। मसलन टेस्ट में अगर घंटे भर में 25 बार से ज्यादा सांस रुक रही है तो इसे खतरनाक माना जाता है। और आइए अब बात करते हैं स्लीप एपनिया की बीमारी के बारे में। अगर खर्राटों का वक्त पर इलाज न किया जाए तो यह स्लीप एपनिया नामक बीमारी बन सकती है। स्लीप एपनिया में सोते समय सांस कुछ सेकंड के लिए रुक जाती है। ऐसे में रुकावट के बाद तीखी आवाज के साथ सांस आती है जो उसके पास सो रहे व्यक्ति को डरा देती है। अक्सर लोग इसे खर्राटा ही समझते हैं, लेकिन वास्तव में यह कुछ सेकंड के लिए सांस रुक जाना होता है। सांस का इस तरह से रुकना एपनिया कहलाता है। अगर इस बीमारी को समय रहते ध्यान न दिया जाए तो सांस रुकने का समय बढ़ जाता है और धीरे धीरे यह खतरनाक स्टेज पर पहुंच जाता है। इससे व्यक्ति की मौत हो सकती है। और आइए अब हम आपको बताते हैं कि कितनी तरीके का होता है स्लीप एपनिया। तो सबसे पहला स्लीप एपनिया है सेंट्रल स्लीप एपनिया। सांस लेने में 5 से 10 सेकंड तक की रुकावट आती है, लेकिन छाती और पेट चलता रहता है और सांस के साथ कर्कश खर्राटे तो आते ही हैं। इस स्थिति को पास सो रहा साथी आसानी से समझ नहीं पाता। और दूसरे तरीके का एपनिया है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। इस तरह के स्लीप एपनिया में कुछ सेकंड के लिए सांस के साथ छाती और पेट का हिलना भी बंद हो जाता है। ऑक्सीजन न मिलने पर व्यक्ति बेचैन और घुटन महसूस करता है और एकदम से हड़बड़ाकर उठता है। और आइए अब हम आपको बताते हैं स्लीप एपनिया के लक्षण क्या हैं। स्लीप एपनिया में तेज आवाज के साथ सांस लेना और छोड़ना, थोड़ी थोड़ी देर में कुछ सेकंड के लिए सांस का रुकना, धीरे धीरे सांस रुकने की रफ्तार और समय का बढ़ना, सोते सोते सांस न आने पर हड़बड़ा कर जागना, पूरा दिन सुस्त और आलस से भरे रहना, नींद पूरी न होने पर दिन भर नींद आना और थकान महसूस करना। तो आज के वीडियो में बस यहीं तक, और कल हम बात करेंगे कि कौन से डिवाइस हैं जो खर्राटों को रोकेंगे और क्या सर्जरी से खर्राटे खत्म हो सकते हैं
और खर्राटों से जुड़े हुए कुछ मिथ और फैक्ट। और अगर इस विषय से संबंधित आपका कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। हम विशेषज्ञों के माध्यम से आपके प्रश्नों का उत्तर देने की कोशिश करेंगे। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर करें, और आपको लगता हो कि यह जानकारी किसी के लिए फायदेमंद साबित हो सकती है तो आप इस वीडियो को अपने सोशल नेटवर्क जैसे व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर के माध्यम से शेयर जरूर करें और सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। यह सब्सक्रिप्शन पूरी तरीके से मुफ्त है। धन्यवाद।